ये नाक में 3 कतरे इधर 3 ऐसे डाल के ऐसे खींच ले, कमाल टोटका है। जैतून का तेल ले लीजिए, अल्लाह ने 2 चीजों की कसम उठाई है, वह 3 व जैतून, एक इंजीर की एक जैतून की। यहाँ लेके ना नाक के अंदर अच्छी तरह लगाएं। मैंने कोरोना के दिनों में जिस चीज को बताया उसको नहीं हुआ, आप ऐसा कर ले। एक ड्रॉपर में ना जैतून, कोई मजबूत सा ड्रॉपर हो, उसमें जैतून का तेल आप डाल, उसे नाक में लगाएं, अच्छी तरह लगाएं। हत्ता के जिनके नाक बंद है और नाक की हड्डी कहते हैं, ऑपरेशन एक दफा बार बार कराया फिर हो गई, या जिनको खुराटे आते हैं या नींद टूट जाती है या उनको नजला साइनस केरा, ये है कमाल टोटका है।